खाता खोलौली, अप्लाई करौली, 500 रुपया खर्चा के लिए 4 महीना भ गेल। नमस्ते, हमें धर्मेंद्र कुमार मंडल हूँ। नमस्ते। मांग लेता है, कहता है वोट दो हमको, इंदिरा आवास देंगे, घर देंगे, पैसा देंगे, साला कुछ नहीं, सब ढोंग रचा है। नीतीश कुमार बोल रहा है कि हम नमस्कार, जुड़ जाइए संपूर्ण भारत न्यूज के साथ। आज जो है इंदिरा आवास और वृद्धा पेंशन योजना के बारे में हम आज बात करने वाले। क्या दाय अहाँ का वृद्धा पेंशन मिले है? नहीं मिले है, मिलबे नहीं करे, कहते कैला नहीं मिला? कोनो समस्या कोई? खाता खोलौली, अप्लाई करौली, 500 रुपया खर्चा के लिए 4 महीना भ गेल, अखन तक नहीं पाइया भैया। अहाँ के कते उम्र अभी तक भ गेल हेते? तब तक कठुरो पर चढ़बा, कठुरो पर देखे छी अहाँ सबके जन जन के आवाज अहाँ तक पहुँचाबे के कोशिश करे छी। देख लियो कते बूढ़ भ गेल छै, अभी वृद्धा पेंशन योजना जे नहीं मिल रहल छै। और के इंदिरा आवास के योजना में की मतलब कारण है जे अहाँ तक मतलब अधिकारी पहुँचल नहीं? अभी तक नहीं पहुँचल। 10-12 साल बियाह के शादी के भ गेल, अखन तक नहीं आयल। 10-12 साल भ गेले, अहाँ तक पहुँचाबे नहीं केले? नहीं, अखन तक नहीं पहुँचल। नमस्ते, हमें धर्मेंद्र कुमार मंडल हूँ। नमस्ते। नेता सब घुसखोर आता है, सब पैसा ठग लेता है, इंदिरा आवास देंगे, वो देंगे, कुछ नहीं देता है इन लोग को। ये नेता और घुसखोरी लावे है, पूरा घुसखोरी है। साला वोट मांग लेता है, कहता है वोट दो हमको, इंदिरा आवास देंगे, घर देंगे, पैसा देंगे, साला कुछ नहीं देता है। लोग सब ढोंग के ढोंग रच रहा है, सब आदमी, नेता विधायक सारा सब ढोंग रच रहा है। नीतीश कुमार बोल रहा है कि हम पलटुए राम है। लालू यादव बोल रहा है कि हम सरकारें चेंज करके जंगल राज हम नहीं चलने देंगे। वो कहाँ जंगल राज, सब जंगले राज चल रहा है। आतंकवादी सब घुसता है, चोर उचक्का सब आता है बिहार में। ये कहाँ के न्याय है? सब जगह दारू भेटता है। नीतीश कुमार बोला दारू बंद कर दिया, हम कहाँ दारू बंद कर दिया है? ककर सरकार देखे ला चाहे छियै? सरकार हमारा सब मोदी हमारा ठीक है, मोदी हमारा ठीक है। मोदी बीजेपी के है तो बीजेपी के तो नीतीश कुमार बनबे करते। लालू यादव ठीक रहेगा, लालू यादव ठीक रहेगा, लालू यादव ठीक है। सब्जी सहता रहता है, राशन पानी। सारा नीतीश कुमार कुछ नहीं करता है, सब नीतीश कुमार कुछ नहीं करता है साला। देख सकते हैं यहाँ पे ग्रामीणों के द्वारा किस तरह की परेशानी, किस तरह की परिस्थिति देखने को मिल रहा है हमको। जय हिंद, जय भारत।